का कफ सिरप है जो कोल्ड एंड कफ के लिए है, जो कंजक्शंस, कफ या रनिंग नोज, शोर थ्रोट, ईचिंग, वाटरी आइज़, ये सब के लिए काम करता है। ये बहुत अच्छा कफ सिरप है जिसके लिए मैं अगर बोलूँ तो बहुत ही अच्छा मेरे बेबी के लिए काम किया। मेरे बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी हो गई थी एक समय पे, जबकि वो 3 मंथ्स का था। मैं उस समय उसको मेडिसिन में क्या दूँ नहीं दूँ समझ में नहीं आ रहा था। इस वजह से मैंने उसे ये कफ सिरप देने का डिसीज़न लिया। ये भी मेरे डॉक्टर ने रिकमेंड किया था, दैट्स वाई मैंने इसको यूज़ किया था कि आप अगर आपका बच्चा छोटा है और अगर आपको बाहर अगर उसको कुछ और मेडिसिन नहीं देना है तो ये आप दे के देखिए, इससे आपके बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। तो मुझे ये लगा कि ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है और इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग को ये ज़रूर शेयर करूँ कि अगर आप एक मदर हैं, एक ऐसी जगह रहती हो जहाँ पे अच्छे डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं हैं, तो इस हिसाब से आप ये कफ सिरप ज़रूर मंगा सकते हो। और इसका प्राइस आपका 60 रुपीज़ पड़ेगा और ये बहुत अच्छा कफ सिरप है। तो मैं ज़रूर इसको रिकमेंड करूँगी। 60 ml का आता है तो आप ज़रूर ट्राई करें। थैंक यू। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और